महिंद्रा स्कॉर्पियो गाड़ी में, जिस गाड़ी में आपका ओबीडी लाइट और यूरिया वाली लाइट जलती है, तो ऊपर भी देखिएगा मीटर में लिख के आ रहा है DEF एरर नो स्टार्ट 126 किलोमीटर। ऐसा लिख के आए तो आपको ये देखना है कि ऐसा तो नहीं है यूरिया वाला जो पाइप है आपका, हो सकता है वो डैमेज है, जिस वजह से वो यूरिया नहीं पहुंच रहा। और आपको वो डैमेज सही है, आपका पाइप सही है, तो आपको देख चेक कराना है, डीलरशिप में जाके चेक कराना है कि उसका जो ड्यूजिंग मॉड्यूल है वो चोक तो नहीं है, जिस वजह से ये इशू आ रहा है। तो आपको मैं दिखाता हूँ ड्यूजिंग मॉड्यूल जैसे इस गाड़ी में चेंज हो रहा है। इसका क्या है कि पाइप डैमेज हो गया था। मैं आपको दिखाता हूँ, ये है